ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ପବିତ୍ର ପୁରୀ ସହର ଓ ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲାର ସମସ୍ତ ସୂଚନା ଓ ସମ୍ବାଦ ଭିତ୍ତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଦୃଷ୍ଟିକୁ ମୁଁ ରଜାଲିନ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଆଜିର ମୁଖ୍ୟାଂଶରେ କରୋନା କଟକଣାରେ ମୌଳିଲା ବାସନ୍ତିକ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଓ ହିନ୍ଦୁ ନବବର୍ଷର ଆନନ୍ଦ। ଏପ୍ରିଲ 14 ତାରିଖ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 21 ଦିନ ପାଇଁ ସମଗ୍ର ଦେଶରେ ଲକଡାଉନ ଘୋଷଣା କଲେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ। ଘରୁ ନ ବାହାରିବା ନିମନ୍ତେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ରାଜ୍ୟବାସୀଙ୍କୁ ଆହ୍ୱାନ। ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ କର୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ମିଳିବ 4 ମାସର ଆଗୁଆ ଦରମା। ପୁରୀ ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ କଟକଣା କଡ଼ାକଡ଼ି, ସନ୍ଧ୍ୟା 6 ସୁଦ୍ଧା ସମସ୍ତ ପରିବା ଓ ତେଜରାତି ଦୋକାନ ବନ୍ଦ। ପୁଲିସ ପ୍ରଶାସନକୁ ସହଯୋଗ ଦେବା ନିମନ୍ତେ ଏସ୍ପିଙ୍କ ନିବେଦନ। ପରପାରିରେ ବରିଷ୍ଠ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମୀ ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର ନାୟକ, ଦୃଷ୍ଟି ପରିବାରର ଶ୍ରଦ୍ଧାଞ୍ଜଳି ଏବଂ ଏଥିସହ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଖବର। ଚୈତ୍ର ଶୁକ୍ଳ ପ୍ରତିପଦଠାରୁ ବିଭିନ୍ନ ଶକ୍ତିପୀଠରେ ବାସନ୍ତିକ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି। ଅଶୋକାଷ୍ଟମୀ ଓ ତା ପରଦିନ ରାମନବମୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏହି 9 ଦିନକୁ ନବରାତ୍ରି ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ। ନବରାତ୍ରି ସମୟରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଶକ୍ତି ସ୍ୱରୂପିଣୀ ମା ଦୁର୍ଗାଙ୍କୁ ଶୈଳପୁତ୍ରୀ, ବ୍ରହ୍ମଚାରିଣୀ, ଚନ୍ଦ୍ରଘଣ୍ଟା, କୁଷ୍ମାଣ୍ଡା, କନ୍ଦମାତା, କାତ୍ୟାୟନୀ, କାଳରାତ୍ରୀ, ମହାଗୌରୀ ଏବଂ ସିଦ୍ଧିଦାତ୍ରୀ ଆଦି ତାଙ୍କର 9 ସ୍ୱରୂପରେ ଆରାଧନା କରାଯାଏ। କୁହାଯାଏ ଯେ ଶାରଦୀୟ ଦୁର୍ଗାପୂଜାର ପ୍ରଚଳନ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ବାସନ୍ତିକ ଦୁର୍ଗାପୂଜାର ପ୍ରଚଳନ ଥିଲା। ମର୍ଯ୍ୟାଦା ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଶ୍ରୀ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଲଙ୍କାପତି ଦଶାନନଙ୍କ ଉପରେ ବିଜୟ ପ୍ରାପ୍ତି ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଶରତ ଋତୁରେ ଦୁର୍ଗାପୂଜା କରିଥିଲେ ଓ ଶକ୍ତିଙ୍କ ହୃଦୟ କାରଣରୁ ବିଜୟାଦଶମୀ ବା ଦଶହରା ଦିନ ବିଂଶବାହୁ ରାବଣଙ୍କ ବଧ ସମ୍ଭବପର ହୋଇଥିଲା। ପଶ୍ଚିମ ଓ ଉତ୍ତର ଭାରତରେ ବାସନ୍ତିକ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଅତ୍ୟନ୍ତ ନିଷ୍ଠାର ସହ ପାଳନ କରାଯାଏ। ଆମିଷାଦି ଖାଦ୍ୟଦ୍ରବ୍ୟ ବର୍ଜନ କରି ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଗଣ ମାତାଙ୍କ ନାମରେ ରାତ୍ରି ଜାଗରଣ କରି ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା କରିଥାନ୍ତି। ଓଡ଼ିଶାର ପରମ୍ପରାରେ ଏହି ନବରାତ୍ରି ସମୟରେ କୌଣସି ଶକ୍ତିପୀଠରେ ଭୋଗ ଓ ଦୀପ ଆଦି ଉତ୍ସର୍ଗ କଲେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷ ତାହା କରିବା ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ ଥିବା କାରଣରୁ ଭକ୍ତଗଣ ପ୍ରାୟତଃ ଭୋଗ ଓ ଦୀପ ଆଦି ପ୍ରଦାନ ନ କରି କେବଳ ମାଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିଥାନ୍ତି। କରୋନା ଜନିତ କଟକଣା କାରଣରୁ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରର ଶକ୍ତିପୀଠ ମାନଙ୍କରେ ନବରାତ୍ରି କେବଳ ନୀତି ପାଳନରେ ସୀମିତ ରହିଛି। ନବରାତ୍ରି ଅବସରରେ ଦୃଷ୍ଟି ପରିବାର ପକ୍ଷରୁ ଆମେ ଆମର ସମସ୍ତ ଶୁଭେଚ୍ଛୁ ଓ ଦର୍ଶକଙ୍କୁ ସଶ୍ରଦ୍ଧ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜ୍ଞାପନ କରୁଅଛୁ। ଜୟ ମା ଦୁର୍ଗା। ଚୈତ୍ର ଶୁକ୍ଳ ପ୍ରତିପଦକୁ ଭାରତରେ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ନବବର୍ଷ ଭାବରେ ଗଣନା କରାଯାଏ। ତେଲୁଗୁ, କନ୍ନଡ଼ ଓ ମରାଠୀ ଭାଷାଭାଷୀମାନେ ଏହି ଦିନକୁ ନୂତନ ବର୍ଷ ଭାବରେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଆନନ୍ଦ ଉତ୍ସାହର ବାତାବରଣ ମଧ୍ୟରେ ପାଳନ କରିଥାନ୍ତି। ବିଭିନ୍ନ ଭାଷାରେ ଏହି ଦିବସର ନାମ ଯୁଗାଦି, ଗୁଡ଼ିପଡ଼ୁଅ ଓ ସମ୍ଭସରାତି। ଏହି ଦିନ ସୃଷ୍ଟିକର୍ତ୍ତା ବ୍ରହ୍ମା ସୃଷ୍ଟି ସର୍ଜନା କରିଥିଲେ ବୋଲି ବିଶ୍ୱାସ କରାଯାଏ। ମର୍ଯ୍ୟାଦା ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ଶ୍ରୀ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଓ ଧର୍ମରାଜ ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କ ରାଜ୍ୟାଭିଷେକ, ଛତ୍ରପତି ଶିବାଜୀ ମହାରାଜଙ୍କ ରାଜ୍ୟାଭିଷେକ, ସମ୍ରାଟ ବିକ୍ରମାଦିତ୍ୟଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ବିକ୍ରମାଞ୍ଚ ଦାବିକ୍ରମୀ ସମ୍ବତର ପ୍ରଚଳନ, ସକାଦର ଗଣନା ପ୍ରାରମ୍ଭ, ମହର୍ଷି ଦୟାନନ୍ଦ ସରସ୍ୱତୀଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆର୍ଯ୍ୟ ସମାଜର ପ୍ରତିଷ୍ଠା, ସନ୍ଥ ଟୁଲେଲାଲଙ୍କ ଜନ୍ମଦିବସ, ଶ୍ରୀ ଗୁରୁ ଅଙ୍ଗଦେବଙ୍କ ଜନ୍ମଦିବସ ଏବଂ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସ୍ୱୟଂସେବକ ସଂଘର ପ୍ରତିଷ୍ଠାତା ଡାକ୍ତର କେଶବ ବଳିରାମ ହେରଗେୱାରଙ୍କ ଜନ୍ମ ଏହି ବର୍ଷ ପ୍ରତିପଦ ଦିନ ହୋଇଥିବା ପୁରାଣ ଓ ଇତିହାସର ମତରୁ ଜଣାଯାଏ। ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସ୍ୱୟଂସେବକ ସଂଘ ସମେତ କିଛି ରାଷ୍ଟ୍ରବାଦୀ ଓ ହିନ୍ଦୁ ସଂଗଠନ ଏହାକୁ ବର୍ଷର ପ୍ରଥମ ଦିନ ଭାବେ ପାଳନ କରିଥାନ୍ତି। ରାଷ୍ଟ୍ର ନବବର୍ଷର ଶୁଭ ଅବସରରେ ଆମେ ଦୃଷ୍ଟି ପରିବାର ପକ୍ଷରୁ ଆମର ସମସ୍ତ ଦର୍ଶକ ଓ ଶୁଭେଚ୍ଛୁଙ୍କ ପ୍ରତି ଅଜସ୍ର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଓ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜ୍ଞାପନ କରୁଅଛୁ। कहीं सूरज और चंदा गगन, नव वर्ष हो शुभ आगमन। कहीं सूरज और चंदा गगन, नव वर्ष हो शुभ आगमन। आओ मिल कर के हम सब करें हृदय से प्रकृति नमन।
केन्द्र सरकार प्रथमे देशर 75 जिल्लाकु लॉकडाउन घोषणा करथिले। कोरोना भूताणु द्वारा अधिक प्रभावित होइथिबा ओडिसा समेत अन्य राज्यगुडिक मध्ये सतर्कता पदक्षेप स्वरूप लॉकडाउन रास्ता आपणैछन्ती। आउ किछि राज्यकु धारा 44 बि लागू करथिले, किंतु प्रधानमंत्री श्री मोदी मंगलवार रात्र 12 ठारु 21 दिन अर्थात एप्रिल 15 तारीख पर्यंत समग्र भारत पई लॉकडाउन घोषणा करिछन्ती। कोरोनारु सुरक्षित रहिबाकु हेले लोकमाने निज घरे रहिबा ही श्रेयस्कर, तेणु बाध्य बाध्यकता भाबे समग्र देश निमन्ते लॉकडाउन पदक्षेप ग्रहण करा जायछि। विश्व एहि द्वितीय सर्वाधिक जनबहुल राष्ट्ररे लॉकडाउन पदक्षेपकु समस्त महलरु प्रशंसा करा जायछि। साथियों, पिछले दो दिनों से देश के अनेक भागों में लॉकडाउन कर दिया गया है। राज्य सरकार के इन प्रयासों को बहुत गंभीरता से लेना चाहिए। हेल्थ सेक्टर के एक्सपर्ट्स और अन्य देशों के अनुभवों को ध्यान में रखते हुए देश आज एक महत्वपूर्ण निर्णय करने जा रहा है। हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए आज रात 12 बजे से घरों से बाहर निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है। देश के हर राज्य को, हर केंद्र शासित प्रदेश को, हर जिले, हर गांव, हर कस्बे, हर गली मोहल्ले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है। ये एक तरह से कर्फ्यू ही है। जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात। जनता कर्फ्यू से जरा ज्यादा सख्त। कोरोना महामारी के खिलाफ निर्णायक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है। निश्चित तौर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी, लेकिन एक एक भारतीय के जीवन को बचाना, आपके जीवन को बचाना, आपके परिवार को बचाना, इस समय मेरी, भारत सरकार की, देश के हर राज्य सरकार की, हर स्थानीय निकाय की सबसे बड़ी प्राथमिकता है। और इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना है, और मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूं कि आप इस समय देश में जहां भी है वहीं रहे, अभी के हालात को देखते हुए देश में ये लॉकडाउन 21 दिन का होगा, 3 सप्ताह का होगा। और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सप्ताह मांगने के लिए आया हूं। आने वाले 21 दिन हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए बहुत ही महत्व। प्रधानमंत्री को आह्वान क्रमे देशवासी रविवार दिन जनता कर्फ्यू पालन करथिले। एहा आशातीत भाबे सफल होईछि। एहा परे मंगलवार रात्र 12 ठारु एप्रिल 21 तारीख पर्यंत भारतर समस्त 28 राज्य और 9 केन्द्रांचल को प्रधानमंत्री लॉकडाउन घोषणा करिछन्ति। समस्त घरे रहिबा सह सुस्थ रहिबाकु से सचेतनतार वार्ता देइछन्ति। पुरी शहररे एहार प्रभाव बुधवार दिन देखिबाकु मिलिछि। शहरर प्राय रास्ताघाट थिला सुनसान। सबुआडे पुलिस भ्यान बुली रास्तारे थिबा लोकमानंकु घौडाउछि। चारिआडे ब्यारिकेड पकाइ नाकाबंदी करा जाइछि। आवश्यक सामग्री सकाल 10 दिन 2 भितर क्रय करने को जिला प्रशासन कही। अधिकांश लोक बुधवार सकाले परिवा और राशन पै मार्केट छक और बड़ शख जा किणाकिणी करुवा परिलक्षित होता। आरंभ दिन मानक कोरोना को नहीं जनसाधारण थट्टामजार वातावरण थे। लॉकडाउन गुरुत्व को संख्याधिक जनसाधारण बुझिता अनुभूत होतमान सोशियाल मीडिया मानक प्रचारित होना संपर्कित विभिन्न सचेतनतामूलक बार्ता। घरे रुहतु नचे आपत डाक्तखाना कि फटो फ्रेम व अस्थि कलश में रही किसी बार्ता आम श्रद्धेय दर्शक मान सचेतन करने लक्ष्य प्रदान करुअु। सचेतन और सतर्क रुहतु, सुस्थ रुहतु।
हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस से जूझ रही है, लेकिन इससे घबराने की जरूरत नहीं है। थोड़ी सी सफाई और जागरूकता से कोरोना वायरस से बचाव संभव है। जैसे कि बार बार अपने हाथों को साबुन से अच्छी तरह से धोइए, चेहरे पर अपने हाथों को बार बार ना लगाए, भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचे, खांसते या छींकते वक्त रुमाल का इस्तेमाल करें। बस यही छोटी छोटी सावधानियां हैं जो हमें कोरोना वायरस से सुरक्षित और स्वस्थ रख सकते। जो लोग घर के बाहर अभी भी निकल रहे हैं बेधड़क नींद धड़क होके खतरों के खिलाड़ी समझते हैं अपने आप को, उन्हें बताइए कि ये वीडियो गेम नहीं चल रहा है, दूसरी लाइफ नहीं मिलने वाली कि दूसरा चांस मिलेगा, ये एक ही जिंदगी है, रिहर्सल नहीं चल रही है, घर पे बैठ यार अकल का इस्तेमाल करो। हाथ जोड़ के कह रहा हूं, मैं फिल्मों में स्टंट करता हूं, गाड़ियां उड़ाता हूं, हेलीकॉप्टर से लटकता हूं, बहुत कुछ करता हूं, पर सच में कह रहा हूं जान सूखी हुई है, मजाक नहीं है इस टाइम ये बीमारी के सामने सबकी हालत बुरी है, पूरी दुनिया की हालत बुरी है। अपने परिवार के हीरो बन सकते हो तुम लोग, जिंदगी के खिलाड़ी बनो, सिर्फ घर पे रहो बस। सुरक्षित रहो। देश का प्रधानमंत्री रोए से पहले हमें रो लिया, आप हमारे रोने से सोचिए कितनी डेंजर देश में खतरा हो सकता है। इस बात को समझो, लॉकडाउन का पालन कर लो प्लीज। हेलो एवरीवन, तो हाल ही में ये न्यूज आ रही है कि इटली ने सरेंडर कर दिया है कि सिचुएशंस अब हमारे हाथ में नहीं है, और जिन्हें नहीं पता इटली सेकेंड नंबर पे आता है मेडिकल साइंस में, और हमारा कंट्री टॉप 100 में भी नहीं है। तो अगर अब हम सिचुएशंस देखकर अब हम सीरियस नहीं हो सकते तो हम कब होंगे मुझे नहीं पता। और यार जो ये लोग परेशान है ना कि हमें घर में बंद कर दिया, हम किसी से मिल नहीं पा रहे, यार आप अपनी फैमिली के साथ हो। जो इंसान कोरोना से इफेक्टेड है उसे तो आइसोलेशन में डाल दिया जा रहा है 15-15, 20-20 दिन के लिए या उससे भी ज़्यादा, अकेले, उसके पास कोई नहीं है, पर आपके पास आपकी फैमिली है, टाइम स्पेंड करो, चीज़ों को समझो। अगर आज कुछ कर लिया तो ठीक है, सिचुएशन हाथ से बाहर गई तो बॉस कुछ नहीं कर पाएंगे। तो अगर कुछ कर सकते हो, स्टे होम स्टे सेफ, अपने बारे में सोचो, लोगों के बारे में सोचो, ये वक्त है जब हम मिलकर कुछ कर सकते हैं। थिंक अबाउट इट, स्टे होम स्टे सेफ, आई लव यू ऑल। दुनिया में नंबर सेकंड पर है इटली का स्वास्थ्य विभाग, हाथ खड़े करवा दिए कोरोना ने, और भारत नंबर 112 पर। तो मजाक छोड़ो और सरकार के नियमों का पालन करो। कैसा ये खतरे का पहर है, आज हवाओं में भी जहर है, कहीं भी देखो बात यही है, हाय भयानक रात यही है, मौत के साये में हर घर है, कब क्या होगा किसे खबर है, बंद है खिड़की बंद है द्वारे, बैठे हैं सब डर के मारे, क्या होगा इन बेचारों का, क्या होगा इन लाचारों का, इनका सब कुछ खो सकता है, इन पे हमला हो सकता है, कोई रक्षक नजर न आता, सोया है। 21 दिन का लॉकआउट है, ये मत सोचिए कि इन 21 दिनों में क्या दिक्कतें आएंगी, बल्कि ये सोचिए कि ये 21 दिन का कष्ट आपको और आपके परिवार को जिंदा रखे। कोरोना वायरस से बड़ी चुनौती इस दुनिया के सामने पहले कभी नहीं आई। इस चुनौती का सामना हम सब मिलकर कर सकते हैं। हमें सिर्फ अपने परिवार के साथ अपने ही घर में रहना है, बस इतना ही करना है, और हम ये लड़ाई जीत सकते हैं। अगर हमें लगता है कि हम कुछ देर बाहर होकर आते हैं, अपने दोस्त से मिलकर आते हैं, ये बहुत बड़ी गलती होगी और ये गलती बहुत महंगी पड़ सकती है। प्लीज अपने घर पे रहिए अपने परिवार के साथ और ये लड़ाई जीतिए। घर बैठो इंडिया। आप ही नहीं रहोगे तो बाकी काम का क्या होगा, यदि आप ही सेफ नहीं हो तो आपकी जॉब का क्या होगा, यदि आप ही सेफ नहीं हो तो आपके परिवार का क्या होगा। तो आपको सबसे पहले अपने आप को देखना है। जब बोलते हैं कि वोट करने के लिए घर के बाहर निकलो, तब सबको घर पे रहना होता है, ऐसा नहीं कि जाके वोट करें, और अब जब बोल रहे हैं कि घर पे बैठो तब सबको बाहर निकलना है, शर्म नहीं आती।
आप कहाँ रहना चाहते हैं? आपके पास तीन ऑप्शन हैं, घर में, हॉस्पिटल में या फोटो फ्रेम में, चॉइस आपकी। स्वास्थ्य सेवारे नियोजित डाक्तर, नर्स और स्वास्थ्य कर्मचारी निमन्ते पैकेज घोषणा करिछन्ति मुख्यमंत्री नवीन पटनायक। एप्रिल, मे, जून और जुलाई एही चारि मासर दरमा एप्रिल मासरे सेमानको आगुआ प्रदान करा जिवो। एहा सहित कर्तव्यरत थिबा स्वास्थ्य कर्मचारी को केही खराब व्यवहार कले संपृक्त व्यक्ति उपरे कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जिवो। ए संपर्कले मुख्यमंत्री पुलिस को निर्देश प्रदान करिछन्ति। वर्तमान विपज्जनक अवस्था रे कार्य करथुबा स्वास्थ्य कर्मचारी को सम्मान देबा पई मुख्यमंत्री जनसाधारण को निवेदन करिछन्ति। प्रिय भाई और भोनी माने नमस्कार। आपण जानती कोरोना वायरस आज सारा मानव जाति पाए एक बहुत बड़ आह्वान सृष्टि करिछि। कोरोना विरोध रे अमर लड़ाई रो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस रे अछंति अमर डॉक्टर माननको ठारू आरंभ करी पैरामेडिक्स एवं स्वास्थ्य सेवा रे लागीथिबा कर्मचारी माने। आपण मानको त्याग निष्ठा और सेवा रो तुलना नाही। आपण माने कठिन परिस्थिति रे सेवा जोगाय चली छंती। मु एवं मोर ओडिशावासी भाई मौनी माने समस्ते एही समय रे आपण मानको परिवार साथी रे रही छंती। आपण माने निष्ठार सह काम करी चली छंती। आपण मानको एही स्पिरिट को मु सम्मान जनाउछी। आपण मानको सुविधा ओ आपण मानको परिवार रो सुविधा पाए मु घोषणा करी छी जे डॉक्टर, पैरामेडिक्स एवं स्वास्थ्य सेवारे लगी सब कर्मचारी को अप्रैल, मे, जून, जुलाई ए चार मासर दरमा अप्रैल मासरे मिलिबो। जनसाधारण को मोर अनुरोध आपण माने आमर डॉक्टर, पैरामेडिक्स और स्वास्थ्य सेवा कर्मचारी मान को श्रद्धा और सम्मान और सह व्यवहार करंतु। से मानक काम रे बाधा सृष्टि करंतु नाही। से माने सब सुख सुविधा त्याग करी दिन राति कठिन परिस्थिति रे काम करुछंती। आमे से मानकु एनकरेज एवं अप्रिशिएट करबा दरकार। जे माने डॉक्टर और अन्य स्वास्थ्य कर्मचारी मानकु काम रे बाधा सृष्टि करिवे से मानकु भलो व्यवहार न करिवे सेई लोक मानकु विरोध रे कठोर पदक्षेप नेबा पाए मु पुलिस को निर्देश देउछि। ये देश आपण मानकर साथी रे अछि। आमे समस्ते आपण को साथी रे रहिछु। आपण माने सेवा जारी रखंतु। धन्यवाद। ए अवसर रे जनसाधारण कोरोना संपर्कित प्रतिज्ञा पत्र निज निजर घर सम्मुख रे लगाई तार वीडियो तांको निकट को ट्वीट करबा निमन्त मत राज्यवासी को अनुरोध करिसेंति। आज मु जे अनुरोध रखुछि ता होउछि सबु थरो गुरुत्वपूर्ण। आज मु आपण को निकट रे मो जीवन कार्यक्रम रखुचि। आपण और आपण परिवार रो सुरक्षा आपण को हाथ रे। कोरोना वायरस आपण को घर को आसीबा न आसीबा आपण को व्यवहार उपरे निर्भर करुचि। आपण सावधान रहिले या आपण रो घर भीतर को पसी पारिबो नाही। मो जीवन कार्यक्रम रे आपण माने प्रतिदिन एही शब्द पाठ करंतु। मु मोर पिला छुआ बापा माँ को नाम रे शपथ करी कहुची जे मु वर्तमान समय रे बाहर को जीबी नाही। बाहर को गले कोरोना वायरस मो साथी रे मो घर को आसी पारे एवं मो परिवार रो क्षति करी पारे। तेणु मु एबे बाहर को जीबी नाही। जदि जरूरी काम रे जीबी तेबे फेरिबा समय रे साबुन रे भलो भाव रे 20 सेकंड पर्यंत हाथ धोई घर को पसिबी। कोरोना वायरस को केबे भी मो घरे पसिबा को देबी नाही। मोर परिवार पाए विपद रो कारण एबी नाही। एही शपथ को आपन रो परिवार सह पाठ करंतु। निजो घर रे एंट्रेंस रे एहा को लगांतु एवं वीडियो करी सोशल मीडिया रे मो पाख को पठांतु। मोर प्रिय ओडिशावासी आपण माने मोर एही अनुरोध रखंतु। घरे रहंतु।
परिवार को बचाऊं तो बहुत बहुत अनुरोध। नमस्कार। पुलिस रास्तारे बुलुथवा लोकंकु कष्ट देबा निमन्ते नुहि बरम सेमानक जीवन रक्षा पई पुलिस प्रशासन सजग रहिछन्ती बोली प्रकाश करिछन्ती एसपी डाक्टर उमाशंकर दास। एई अवसररे डाक्टर दास लॉकडाउन समयरे पुरी पुलिसर प्रस्तुति संपर्करे सूचना प्रदान करबा सह जनसाधारणक सतर्क ओ सुस्थ रहिबा निमन्ते परामर्श प्रदान करिछन्ती। नै आमे प्रथम दिने दुइ दिन ताको कहुतलु से तथापि किछि भीड़ कमिना फल न कमिला फल रे आज आम आउ टे स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंटेशन करूँ सका एवं जाए पखापाखि तीसटा बैक अलरेडी आम सीज कर सारे जो दुकान कहवा सत्वे मानुना केस बुक करुचु इवेन एसेनसीयल दुकान जब सी सेफ डिस्टान्स जो मेन्टेन करने कथा गोटे गोटे मीटर लोकों भिड़े जदि एसेनसीयल दुकान भी भिड़ होती से दुकानी अगेन्स्ट आम कार्यानुषान ग्रहण करुचु। आम आशा करुचु पूरी एंटायर जिलार सब लोग एहजोग करेंगे कारण जनसाधारण जीवन रक्षापी ये कार्यक्रम निटा कौन जहाँ क्या दंडित करने दंड देवाई कष्ट देवाई सब करा समस्त को अनुरोध पुलिस भाई मैंने रोड में ठिया जीवन निज जीवन को बाजी लगे ड्यूटी करुँचे शह शह पुलिस आज रास्ता उपर बुलूं सुरक्षा को दृष्टि रखी पुलिस मैंने जो निर्देश दौरान जो आड़े नजरपी कहते हैं मानतु और समस्ते घर रुँ ना एंटायर टाउन में आम जो सतट थाना अच्छी सतट थाना को आम जोन में डिवाइड कर देचु सेक्टर में डिवाइड कर इन्स्पेक्टर मैंने करपाखि 20 पेट्रोलिंग गाड़ी बुलू आम 4 पॉइंट एंटायर नो क्रॉसिंग पॉइंट कर देचु से कहीं क्रॉस कर पारे नहीं जदि क्रॉस करेंगे चलिक पड़ो तबे तो आम 22 पॉइंट नाका लगी जार हस्पिटाल नजबार अच्छी निहाती इमरजेन्सी काम ना सबू गली सबू घर पाखे एसेनसीयल सामग्री ग्रोसरी परिवार दुकान सब अवेलेबल अच्छी तेणु कौन से दूर को गाड़ी में जीवार कौन जस्टिफिकेशन ना समुद्रकूल एंटायर खाली अच्छी से होटेल गुड़ा भी बंद हो जाती कहीं ना समुद्रकूल एंट्री पॉइंट दिग बारे और एक्जिन पॉइंट ब्लॉक ना से वायलेशन गोटे वायलेशन करते जोटा कि पुलिस को जनई नाते अदरवाइज तर रहा ड्यूरेशन इत्यादि कौन सी प्रॉब्लम नाला आम सब होटेल को निर्देश देखते प्रतिदिन जहाँ भी जी लोक रही इवन कर्मचारी हूँ ना कहीं प्रतिदिन सका सब थाना को रिपोर्ट देते से जेहतु रिपोर्ट दे ना से बेसीस कार्यानुषान ग्रहण कर आपण मैंने जाणी खुशी हे ग्रामांचल लोक मैंने सहरांचल अपेक्षा अधिक एवार अच्छा गाँ गाँव में निज निज भितर मीट करके बाहर को बाहर ना कह बाहर को आसवाक दौना ग्राम सभा पल्ली सभा गाँ मुखिया जो इनफर्माल फर्माल नेटवर्क अच्छी से इम्प्लीमेंटेशन करज निज भितर जन जन को जगुच्च तेणु आशा कर ग्रामांचल आगामी जो दिन गुड़िक सरकार कटक जारी करहृदयता सहित तो संपूर्ण सहयोग कर समस्ते भयभीत तो हूँ ना पानिक हूँ ना घरे ही रुंतु बहुत एसेनसीयल जिनस दरकार बाहर को बाहर एसेनसीयल जिनस आने किसी मना ना कितु अनेसेसरी बाहर मुवमेंट करूँ ना तब तो आम पूरी सहर पर जो सिंगल एक्टिया रोचे कि बुढ़ा वृद्ध लोक स्वामी स्त्री रोचे आउ घर कहीं ना देखाशुना करने आम हेल्पलाइन जारी करेजिट्रेसन करीर यूथ फर बेटर पूरी गोटे वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन से पुलिस सहित अच्छी से किसी आवश्यक मेडिसिन अन्न्य किसी जिनस फोन करोम डेलीवरी करूँ आम आशा करूँ आगामी दिन में पुलिस आवश्यकता ही पड़े ना लोक मैंने निजे निजे सचेतन ही बाहर बंद करदे पुलिस भाई मैंने आपर कह रिलेटिव होते आपण गाँव रोक से तेणु आपड़ कथ चिंता करूँ पुलिस जपर आपण को अटक आवश्यकता न पड़े आपड़े निजे निजे अटके जी से सिचुएसन आसो बोली आम आशा कर पुरीर वरिष्ठ आईनजीवी प्रताप कुमार नायकों मंगलवार पूर्वाहन अकाल वियोग घटी 1955 मसीहा डिसेंबर 6 तारीख में जन्मग्रहण करिथिबा स्वर्गत नायक साम्यवादी चिंताधारा अन्यतम चिंता नायक तथा प्रवीण आईनजीवी स्वर्गत पीतवास नायकों ज्येष्ठ पुत्र थिले लिभर जनित रोग में भुवनेश्वर एक घरोई चिकित्सालय से शेष निश्वास त्याग करने बेलू प्रताप बाबू को प्राय 65 वर्ष बयस होता शेषशय्या निकट में सहधर्मिणी समेत एकमात्र विवाहिता कन्या प्रियदर्शिनी पुत्र प्रियव्रत ज्वाई देवाशीष पात्र नाति भाई और आत्मीय स्वजनगण उपस्थित थे प्रताप बाबू अकाल वियोग खबर में जनाशुणा महल हो स्तब्ध केवल जड़े आईन विशारद भाव नुहे जड़े मेलापी और बंधुवत्सल व्यक्ति भाव से वकिल महकिल और पुरीर जनसाधारण अत्यंत निकटतर थे मरशरीर पुरी में आसी पहुंचबार पुरी बार आसोसीएसन बहु सदस्य और सहर बहु बुद्धिजीवी दईतापड़ा साहित्य बासभवन बालीघर को आसी शेष दर्शन करते एकमात्र पुत्र प्रियव्रतों द्वारा स्वर्गद्वार महाश्मशान शेषकृत्य संपन्न कर दृष्टि परिवार पक्षर स्वर्गत प्रताप बाबू को विनम्र श्रद्धाजलि अर्पण करुअु मार्च 25 तारीख बुधवार चैत्र शुक्ल प्रतिपद
ନୂଆବର୍ଷ ପ୍ରତିପଦ ଓ ହିନ୍ଦୁ ନବବର୍ଷର ପ୍ରତ୍ୟୁଷ 5:19 ସମୟରେ ଭିତରଛ ସେବକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରର ସିଂହଦ୍ୱାର ଫିକା ନୀତି ସମ୍ପନ୍ନ କରାଯାଇଥିଲା। ତାପରେ ପରେ କ୍ରମ ଅନୁଯାୟୀ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିରର ଅନ୍ୟ ନୀତିକାନ୍ତିମାନ ଅନୁସୃତ ହୋଇଛି। ବ୍ରାହ୍ମ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ସମ୍ପନ୍ନ କରାଯାଇଥିବା ସେହି ମଙ୍ଗଳପ୍ରଦ ଦୃଶ୍ୟର ଉପସ୍ଥାପନା ଖାସ୍ ଦୃଷ୍ଟିର ଶ୍ରଦ୍ଧେୟ ଦର୍ଶକମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଅବରୋଧମୁକ୍ତ ରଖିଥିବା ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ପ୍ରଶାସନ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ପୂର୍ବରୁ ବଡ଼ଦାଣ୍ଡର ମାର୍କେଟ ଛକ ନିକଟରେ ବସୁଥିବା ଫଳ ଓ ପରିବା ଦୋକାନୀମାନଙ୍କୁ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ମାର୍କେଟର ଉଚ୍ଛେଦ ଜମିରେ ମଙ୍ଗଳବାରଠାରୁ ଅବସ୍ଥାପିତ କରାଯାଇଛି। ଗ୍ରାହକମାନେ ନିଜ ନିଜ ମଧ୍ୟରେ ଯଥେଷ୍ଟ ଦୂରତାର ରଜି ନିଶପତ୍ର କିଣିବା ନିମନ୍ତେ ପୁଲିସ ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ବାରମ୍ବାର ମାଇକ୍ ଯୋଗେ ସତର୍କ କରାଯାଉଛି। ମାଛ ଦୋକାନୀମାନେ ପୋଖରିଆ ସିଧାରେ ଥିବା ରାସ୍ତାରେ ସେମାନଙ୍କ ପୂର୍ବ ସ୍ଥାନରେ ବସିଥିବା ପରିଲକ୍ଷିତ ହୋଇଥିଲା। ଏତଦ୍ୱାରା ପୁରୀ ସହର ଅଧିବାସୀମାନଙ୍କର ଅବଗତି ନିମନ୍ତେ ଜଣାଇ ଦିଆଯାଉଅଛି ଯେ ପୁରୀ ସହରରେ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଯାନ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଘରୁ ପୃଥକ ପୃଥକ ଭାବରେ ଓଦା ଓ ଶୁଖିଲା ଅଳିଆ ଓ ଆବର୍ଜନା ସଂଗ୍ରହ କରାଯାଉଅଛି। ସୁତରାଂ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପରିବାର ବାସଗୃହ ବା ଦୋକାନ ଘରୁ ବାହାରୁଥିବା ଆବର୍ଜନା ଯଥା ଓଦା ଓ ଶୁଖିଲାକୁ ଅଲଗା ଅଳିଆ ଡବାରେ ପୃଥକ ଭାବେ ରଖନ୍ତୁ। ଆବର୍ଜନାକୁ ରାସ୍ତା ଉପରେ ନ ଫୋପାଡି ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଗାଡ଼ିରେ ଦିଅନ୍ତୁ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଆମ ସହର ଏକ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଓ ସୁସ୍ଥ ସ୍ଥାନ ଭାବେ ପରିଗଣିତ ହେବା ସହ ପର୍ଯ୍ୟଟକମାନଙ୍କୁ ଆକର୍ଷିତ କରିବ। ପୁରୀ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଏହି ଆବର୍ଜନା ସଂଗ୍ରହ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସହରବାସୀଙ୍କର ସହଯୋଗ କାମନା କରୁଛି। ଆସନ୍ତୁ ଆମେ ମିଳିମିଶି ଶ୍ରୀଜଗନ୍ନାଥ ଧାମକୁ ସ୍ୱଚ୍ଛ କରି ଗର୍ବିତ ହେବା। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ନିବେଦକ କାର୍ଯ୍ୟନିର୍ବାହୀ ଅଧିକାରୀ ପୁରୀ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି। ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି। ଆଜିର ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଟି କିପରି ଲାଗିଲା ମତାମତ ସହ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାଇବେ। ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆସନ୍ତାକାଲି ଠିକ୍ ଏହି ସମୟରେ ଏହି ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରିୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଦୃଷ୍ଟିରେ। ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଦୃଷ୍ଟି ଏବେ ଆପଣଙ୍କ ମୋବାଇଲରେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବେ ନିଶ୍ଚିତ। ଧନ୍ୟବାଦ। ନମସ୍କାର।